हेलो एवरीवन, वेलकम यू ऑल इन आवर यूट्यूब चैनल नामदेव एकेडमी। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल नामदेव एकेडमी में। तो देखिए, आज के इस वीडियो में हम जनरल नॉलेज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का सेट 5 देखेंगे। इससे पहले 4 सेट ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ, आज सेट 5वां देखेंगे। तो सेट स्टार्ट करें, आज के क्वेश्चंस स्टार्ट करें उससे पहले अगर अभी तक वीडियो को हमारे चैनल नामदेव एकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी के चिन्ह को दबाइए जिससे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलते रहें। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन है भारत में वर्तमान महालेखाकार काग। अब ये काग की फुल फॉर्म देखिए, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। ये कौन है? क्या पूछा है क्वेश्चन में कि भारत का वर्तमान महालेखाकार है वो कौन है। तो भारत का जो वर्तमान महालेखाकार है वो है राजीव महर्षि। कौन है? राजीव महर्षि। तो सी अपना आंसर हो जाएगा। अब देखिए, इसमें ये काग आया है तो काग है, काग की जो फुल फॉर्म है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार काग की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है। तो काग की फुल फॉर्म क्या है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है दादाजी कोटदेव कौन थे। तो ये दादाजी कोटदेव का पूछा है कि भाई ये दादाजी कोटदेव हैं वो कौन थे। तो इसका आंसर हो जाएगा कि जो दादाजी कोटदेव है वो शिवाजी के गुरु थे। तो क्या हो जाएगा? सी अपना आंसर हो जाएगा क्योंकि दादाजी कोटदेव है वो शिवाजी के गुरु थे। और देखो, शिवाजी के जो सबसे सर्वाधिक प्रभाव उनकी माता ने उन पर डाला था और समर्थक गुरु रामदास है, उन्होंने उनका किया था। और जो ये शिवाजी है, तो शिवाजी कौन थे? तो शिवाजी है मराठा राज्य के संस्थापक थे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन बौद्ध कला का प्रतिनिधित्व नहीं करता। तो अब देखो, ये ऑप्शन दे रखे हैं अपन को, स्तूप, चैत्य, विहार। तो जो ये स्तूप, चैत्य और विहार, ये तीन है ना ऑप्शन, ये तो बौद्ध कला है उसका प्रतिनिधित्व करते हैं, लेकिन कौन सा नहीं करता है? ये डी अपना आंसर हो जाएगा क्योंकि ये स्मृति चिन्ह मीनार है, ये बौद्ध कला का प्रतिनिधित्व नहीं करता। अब इसमें देखो एक एक देखते हैं अपन, ये तीन आ गए, स्तूप, चैत्य और विहार। तो स्तूप के बारे में देखें तो देखो, स्तूप क्या है? स्तूप है, स्तूप के अंदर बौद्ध है, बौद्ध कला उसका पवित्र स्थल पवित्र जो स्थल है उसके बारे में बात की गई है। किसके अंदर? स्तूप के अंदर। तो बौद्धों का जो भी पवित्र स्थल है उसके बारे में इसमें बात हुई है। और जो ये चैत्य है, तो चैत्य के अंदर किसकी बात की गई है? जो ये बौद्ध थे उनका जो पूजा गृह होता है उसको क्या कहते हैं? चैत्य बोलते हैं। अब बात करते हैं विहार की। तो विहार को क्या कहा गया है कि जो ये विहार है ना, इसको बौद्ध कला के अंदर कहा गया है कि जो निवास स्थान होता था बौद्धों का उसको विहार कहा जाता था। अब देखो, अब बच गया ये, तो ये इससे जो बौद्ध कला है इसको प्रतिनिधित्व तो करता ही नहीं है। तो क्या आंसर हो जाएगा? क्वेश्चन में यही पूछा है कि निम्न में से कौन सा है जो बौद्ध कला का प्रतिनिधित्व तो नहीं करता है। तो कौन है वो? स्मृति चिन्ह मीनार। तो डी अपना इसका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार काग, जिसकी फुल फॉर्म है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिसे क्या बोलते हैं? महालेखाकार भी बोलते हैं। तो इसकी कार्य अवधि पूछिए कि इसकी कार्य अवधि कितने साल की होती है। तो क्या पूछा है? फिर से देखते हैं क्वेश्चन। भारतीय संविधान के अनुसार काग, जिसकी फुल फॉर्म क्या है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिसे महालेखाकार भी कहा जाता है, इसकी कार्य अवधि पूछ दी कि इसकी कार्य अवधि कितनी है। तो देखो, इसकी जो कार्य अवधि है वो कितनी है? 6 वर्ष की होती है। तो क्या हो जाएगा? सी अपना आंसर हो जाएगा, 6 वर्ष। तो अब देखिए, ये जो काग है ये महालेखाकार है, तो ये भारतीय संविधान है उसके अंदर कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है? तो ये आता है अनुच्छेद 148 के अंदर ये आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी है, इसका अधिवेशन हुआ। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई वर्ष 1919 के अंदर जो अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी, इसका अधिवेशन कहाँ पे हुआ। तो जो ये वर्ष 1919 में जो अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का अधिवेशन हुआ था वो हुआ था दिल्ली के अंदर। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी अपना आंसर हो जाएगा कि दिल्ली के अंदर इस कमेटी का अधिवेशन हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि श्री चैतन्य किस देवता के उपासक
थे। क्या पूछा है कि भाई श्री चैतन्य है वो कौन से देवता के उपासक थे? तो जो ये श्री चैतन्य है वो श्री कृष्ण के उपासक थे। किसके? कृष्ण के। तो बी अपना आंसर हो जाएगा। अब देखो क्या है कि जो ये चैतन्य है प्रभु श्री कृष्ण के उपासक थे और इन्होंने क्या किया था, किन्ने? चैतन्य की कीर्ति भक्ति परंपरा की इन्होंने शुरुआत की थी। और बंगाल में जो गौड़ीय संप्रदाय है उसके संस्थापक जो है वो भी चैतन्य को ही माना जाता है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किसने बौद्ध धर्म का समर्थन नहीं किया? कि भाई इनमें से, ये ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा एक ऐसा व्यक्ति है जिसने बौद्ध धर्म का समर्थन नहीं किया? तो वो है चंद्रगुप्त मौर्य। अब ये चंद्रगुप्त मौर्य है, इसने क्या किया था, जैन धर्म का उपासक था ये। और ये बाकी के अशोक, कनिष्क और हर्यक, ये तीनों ने क्या किया था, बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। कि भाई ये तीनों हैं, अशोक, कनिष्क और हर्षवर्धन, इन्होंने तो समर्थन किया था बौद्ध धर्म का, लेकिन चंद्रगुप्त ने नहीं किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने किसका किया था? जैन धर्म के उपासक थे ये। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जहांगीर के राजकाल में यह विदेशी आगरा की डच फैक्ट्री का प्रमुख था। क्या क्वेश्चन पूछा कि भाई जहांगीर के राज्यकाल में कौन सा विदेशी व्यक्ति आगरा की जो डच फैक्ट्री है उसका प्रमुख था? तो जो आगरा की डच फैक्ट्री है उसके प्रमुख का नाम पूछा है, कौन से राज्यकाल के अंदर? जहांगीर के राज्यकाल के अंदर। तो जहांगीर के राज्यकाल के अंदर जो विदेशी था जो आगरा की डच के फैक्ट्री का प्रमुख था वो था विलियम हॉकिंस। कौन है? विलियम हॉकिंस। तो इसका आंसर हो जाएगा विलियम हॉकिंस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पितृदूरा सजावट पद्धति इसके राज्यकाल में अधिक जनप्रिय थी। तो क्या मतलब हुआ कि ये पितृदूरा सजावटी पद्धति है वो किसके राज्यकाल में ज़्यादा जनप्रिय हुई? तो ये हुई जहांगीर के राज्यकाल में। अब देखो जहांगीर है, उनको ये चित्रकारी और ये सब ये बहुत ज़्यादा पसंद थी उनको। तो इनकी क्या हुआ कि ये जो पितृदूरा सजावट है ये जहांगीर के राज्यकाल में ज़्यादा जनप्रिय हुई। तो अब देखो क्या है कि पितृदूरा है उसमें किस चीज़ की बात की गई है? तो पितृदूरा में क्या है कि संगमरमर के बीच में शीशा लगाकर सजाया जाता था। कि जो संगमरमर होता था ना उसके बीच में शीशा लगा देते थे और उससे उसको सजाते थे। तो ये पितृदूरा है, इसका जो व्यापक उद्योग है, व्यापक मतलब ज़्यादातर जो उपयोग किया वो देखो कहाँ पे ज़्यादातर उपयोग कहाँ मिलता है? एतमा उद्दौला के मकबरे में मिलता है। क्योंकि ज़्यादातर इसका उपयोग किया पितृदूरा का ये एतमा उद्दौला के मकबरे में किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंगापुर की शासक पार्टी है उसका जहाँ पे प्रतिपक्ष की अनुमति नहीं थी उसे क्या कहते हैं? क्या क्वेश्चन हुआ कि सिंगापुर की शासक पार्टी को जहाँ प्रतिपक्ष की अनुमति नहीं है उसको क्या कहते हैं? तो जो ये सिंगापुर की शासक पार्टी है उसको पीपल्स एक्शन पार्टी में क्या नहीं थी? अनुमति नहीं थी। तो उसको क्या बोलते हैं? पीपल एक्शन पार्टी बोलते हैं। किसको? सिंगापुर की शासक पार्टी को जहाँ पे प्रतिपक्ष की अनुमति नहीं थी उसे कहते हैं पीपल एक्शन पार्टी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि फोबोस और डीमोस है ये दो उपग्रह हैं, तो ये कौन से ग्रह के उपग्रह हैं? तो जो ये फोबोस और डीमोस है ना, ये फोबोस और डीमोस ये दोनों किसके? मंगल ग्रह के उपग्रह। किसके? मंगल ग्रह के उपग्रह। कौन से? फोबोस और डीमोस। तो अब देखो ये मंगल ग्रह है, इसको लाल ग्रह भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लाल ग्रह। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि लाल ग्रह किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? मंगल ग्रह को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि नाटो जिसकी फुल फॉर्म क्या है? उत्तर अटलांटिक संधि संगठन, इसकी स्थापना कब हुई? तो देखो नाटो है, इसकी स्थापना हुई थी 1949 के अंदर। तो क्या आंसर हो जाएगा? सी अपना आंसर हो जाएगा। अब देखो नाटो की जो फुल फॉर्म है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। क्या है नाटो की फुल फॉर्म? नाटो की फुल फॉर्म है नॉर्थ मतलब उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। क्या है? उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। और जो ये नाटो है इसकी स्थापना हुई 1949 के अंदर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि 1929 में लाहौर षड्यंत्र हुआ था, तो उस लाहौर षड्यंत्र के मामले में
इनमें से कौन से दो आदमी हैं जिनका नाम सामने आया? तो जब ये लाहौर षड्यंत्र हुआ था 1929 के अंदर, तो भगत सिंह और जतिन दास का नाम सामने आया था। किस किस का? भगत सिंह और जतिन दास का। तो भगत सिंह और जतिन दास यानी सी अपना आंसर हो जाएगा कि 1929 के अंदर लाहौर षड्यंत्र के मामले में भगत सिंह और जतिन दास का नाम सामने आया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि सम्राट राजराजा द्वारा बनाया गया तंजावुर का सुंदर मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो जो ये राजा क्या है, राजराजा द्वारा जो बनाया गया तंजावुर का सुंदर मंदिर है वो भगवान शिव को समर्पित है। किसको? भगवान शिव को। तो बी अपना इसका आंसर हो जाएगा। अब देखो ये राजराजा की बात हुई है यहाँ पे, तो ये राजराजा कौन थे? जो राजराजा है वो चोल वंश के शासक थे। किसके? चोल वंश के शासक थे। और इन्होंने क्या किया था कि इसने तंजौर में शिव मंदिर का निर्माण कराया था। तो जो राजराजा है वो पहला चोल शासक था जिसने श्रीलंका पर आक्रमण किया था। तो ये राजराजा से रिलेटेड फैक्ट भी अपन ने देख लिए, और इसने जो मंदिर बनवाया था तंजावुर का सुंदर मंदिर बनवाया था वो भगवान शिव को समर्पित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमागढ़ के युद्ध में औरंगजेब खान ने खालिस्तान को हराया। भाई क्वेश्चन पूछा है कि जब सुमागढ़ का युद्ध हुआ था तो औरंगजेब ने किसको हराया? तो जब सुमागढ़ का युद्ध हुआ था तो औरंगजेब ने ये दारा सिको को हराया था। अब देखो यहाँ पे डरा नहीं है, दा आएगा, ये वाला दा आएगा, दा फिर रा, दारा। ठीक है, तो ये दारा सिको है, इनको हराया था। किसने हराया था? औरंगजेब ने। क्योंकि जो ये सुमागढ़ का युद्ध हुआ था वो औरंगजेब और दारा सिका के बीच में हुआ था, जिसमें औरंगजेब जीत गए थे और दारा सिको को उन्होंने हरा दिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि 1853 ईस्वी में काउसजी नानाबाई ने मुंबई में पहली खालिस्तान की शुरुआत की थी। कि भाई 1853 ईस्वी के अंदर जो काउसजी नानाबाई थी तो इसने मुंबई के अंदर किसकी शुरुआत की थी? तो 1853 में काउसजी नानाबाई ने कपड़ा मिल की शुरुआत की थी। किसकी? कपड़ा मिल की। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? ए अपना आंसर हो जाएगा, कपड़ा मिल। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मगध के शासक बिंबिसार, तो मगध के शासक बिंबिसार की राजवंश से संबंध थे। तो क्या क्वेश्चन बना? क्वेश्चन बना कि जो ये मगध का शासक है ये बिंबिसार, वो कौन से राजवंश से संबंधित था? तो जो ये बिंबिसार है, मगध का शासक बिंबिसार, ये था हर्यक राजवंश से संबंधित। किससे? हर्यक राजवंश से। अब देखो बिंबिसार है, इसके बारे में अपन देखते हैं कि बिंबिसार का कैसा क्या रोल था। तो इसके बारे में ये देखते हैं, कुछ इफेक्ट्स देखते हैं। तो देखो एडिशनल इफेक्ट्स है बिंबिसार के बारे में कि जो बिंबिसार है ना वो ये हर्यक वंश का था, ये तो अपन ने देख लिया। और हर्यक वंश का ये एक प्रथम शक्तिशाली शासक था। तो अब देखो बिंबिसार की हत्या करके और जो अजात शत्रु है वो मगध का शासक बन गया। कौन? किसने की बिंबिसार की हत्या? अजात शत्रु ने। अजात शत्रु ने बिंबिसार की हत्या करके और मगध का शासक बन गया। फिर अब देखो जब ये बिंबिसार के समय मगध की जो राजधानी हुआ करती थी वो कौन सी हुआ करती थी? राजगृह। देखिए इन क्वेश्चंस के जो एडिशनल इफेक्ट मैं बताती हूँ, एडिशनल चीजें इनसे रिलेटेड, उनको नोट डाउन करते चलिए करें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होती है। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का अत्यधिक बड़ा द्वीप था? तो जो सबसे बड़ा द्वीप समूह है भारत का वो है अंडमान एंड निकोबार। कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अपना अंडमान एंड निकोबार, सी इसका आंसर हो जाएगा। ये भारत का अत्यधिक बड़ा द्वीप समूह है, बहुत बड़ा। और अगर सबसे छोटे द्वीप समूह की बात हो तो भारत का जो सबसे छोटा द्वीप समूह है वो है लक्षद्वीप। तो अब देखो ये अंडमान निकोबार है ना, ये क्या है कि बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। कौन सी राजधानी है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की? पोर्ट ब्लेयर इसकी राजधानी है। ये अपन ने देख ही लिया कि भारत का जो सबसे छोटा द्वीप समूह है वो लक्षद्वीप है और सबसे बड़ा, अत्यधिक बड़ा है अंडमान निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये
सेनगुट्टू वन है, इनका अति प्रबलशाली राजा था। देखो यहाँ प्राणी है, प्र है, ये इसको हटा दो, क्या है प्रबलशाली। तो ये क्वेश्चन ये बना कि जो सेनगुट्टू वन है वो किसका प्रबलशाली राजा था। तो जो सेनगुट्टू वन है वो चेरा का प्रबलशाली राजा था। तो आंसर क्या हो जाएगा, चेरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रीनविच की बात हुई है, तो ये ग्रीनविच है किसके बगल में है। तो ग्रीनविच है ना वो किसके बगल में, लंदन के बगल में। किसके बगल में, लंदन के बगल में। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी लंदन इसका आंसर हो जाएगा। अब देखो ये जो ग्रीनविच है वो लंदन की एक सिटी है, किसकी, लंदन की एक सिटी है ग्रीनविच। अब ये लंदन की बात करें तो लंदन है ये किसकी राजधानी है, ये है इंग्लैंड की राजधानी है। तो अब बात करते हैं इंग्लैंड की, तो राजधानी होगी लंदन। और मुद्रा की बात करें इंग्लैंड की, तो मुद्रा क्या हो गई, पाउंड मुद्रा हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि निम्न में से कौन सा ग्रह पूर्व से पश्चिम दिशा में दक्षिणावर्त सूर्य भ्रमण करता है। भाई उस ग्रह का नाम पूछा है जो पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर दक्षिणावर्त सूर्य भ्रमण करता है। तो वो ग्रह कौन सा है, तो वो ग्रह यूरेनस। तो क्या आंसर हो जाएगा, डी अपना आंसर हो जाएगा कि जो ये यूरेनस ग्रह है वो पूर्व से पश्चिम दिशा में दक्षिणावर्त सूर्य भ्रमण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि भारत के सबसे लंबा समुद्र तट कहाँ पे स्थित है। तो जो भारत का सबसे लंबा समुद्र तट है वो है चेन्नई में। तो क्या आंसर हो जाएगा, चेन्नई इसका आंसर हो जाएगा कि भारत का सबसे लंबा समुद्र तट है वो चेन्नई में। तो आज की वीडियो में इतना ही। देखिए आज की वीडियो में अपन ने 22 क्वेश्चन देखे और ये सारे 22 क्वेश्चन है वो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल नामदेव एकेडमी को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। और देखिए इन क्वेश्चंस को शुरू से और लास्ट तक इस वीडियो को देखा करें, क्योंकि इसमें क्या सारे के सारे हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लाते हैं। जो अगस्त में पेपर होने वाला है रेलवे का, उसके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।